Namaste, and welcome once again to another episode of Dekho Apna Desh, 79th episode. And it gives us so much pleasure to log in every Saturday, 11 a.m. and come back bringing to you so many different dimensions of our incredible India. But today we are going to bring it in a slightly different way. I mentioned it last time that when we travel our country and when we see our beautiful country, the country is about its people. The country is about its amazing people. And a significant part that is played in any civilization is the women of that country. So today I'm doing a very special welcome and therefore going to say it also in a slightly different way. Dekho apna desh ma apno swagat che. So you have guessed right that where are we? We are in Gujarat, but I'm going to say that in so many other languages if I could, but I can say it in Punjabi. So anu sareyan nu apne dekho apna desh te as webinar ch bahut bahut ji aayan nu. So that's something I can say in Hindi. I can definitely say to anu aap sabhi ko dekho apna desh ke 79th episode mein bahut bahut abhinandan aur thanks for joining. Aaj hum kahan hain aur hum kyun hain इसके बारे में तो पूरे आने वाले घंटे में हम बताएंगे ही आप सबको, पर आज हम आपके सामने लेके आ रहे हैं सेवा, S E W A या स उसके ऊपर ए की मात्रा व और आ की मात्रा, सेवा, सेवा का भाव, सर्विस का भाव. और ये कहाँ से आया, कैसे आया, कैसे इसकी शुरुआत हुई एंड कौन थे इसके पीछे, ये पूरी एक लंबी कहानी है. क्योंकि इसके अगर हम शुरुआती दौर में जाएंगे तो महात्मा गांधी जी के समय से शुरू हुई थी ये सेवा की भावना. और इसने 1972 में सेवा का रूप कैसे लिया इसको हमें बताएंगे आज हमारे एक पैनलिस्ट जो है तेजस रावल. ये आईसीटी देखते हैं सेवा में और 2001 से जुड़े हुए हैं सेवा के साथ. और उनके साथ है विनीता दीक्षित और वो इंडिया हेड है एयरबीएनबी की. अ लॉट ऑफ यू वुड हैव हर्ड ऑफ एयरबीएनबी. नाउ व्हाट इज एयरबीएनबी डूइंग विद सेवा, आरंट यू ऑल वंडरिंग. आई एम नॉट गोइंग टू टेल यू व्हाट इज एयरबीएनबी डूइंग विद सेवा. इट्स डूइंग इनक्रेडिबल वर्क दैट आई कैन टेल यू, बिकॉज़ वो सारी जो कॉम्पिटेंसीज एंड कैपेबिलिटीज है सेवा की और एयरबीएनबी की, वो किस तरह से इंडिया में सम्मिलित हुई है ये हम देखेंगे थ्रू द आईज ऑफ नीता बेन एंड गौरी बेन. और अब वो कौन है वो भी मैं आपको नहीं बताऊंगी, और उसके लिए आपको हमारे साथ जुड़े रहना पड़ेगा कि ये कौन है, ये नाम है पर ये इंस्टीट्यूशंस हैं और ये कहाँ है. इतना बता सकती हूँ कि ये गुजरात में है, गुजरात के 14 डिस्ट्रिक्ट्स में गुजरात में सेवा है और इंडिया के 16 स्टेट्स से सेवा काम करती है. 1.5 मिलियन का इसका मेंबरशिप बेस है. And all that sounds so amazing. And what is most important, viewers, to understand at this point is the confluence of an organization like Seva, which has been there for such a long time, Airbnb, which has entered the Indian market recently, and tourism. And what are we all doing together in that? And how the women power of Seva is fueling tourism, and not just fueling tourism, fueling lives of these incredible women of incredible India. So I'm not going to say a lot right now beyond this because we must allow Vinita to start the session. There will be a couple of videos. Today's session, viewers, is not just about showing you the beautiful places of India, but it's about capacity building for the tourism sector and also opening a lot of ideas of entrepreneurship for all of you, not just for the women. The men are also welcome to take ideas from this. Vinita, can you thank go on? You. Thank you so much, Ms. Tarar. I think it's a pleasure. I have been watching the Dekho Apna Desh webinars for many, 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 many Saturdays. And thank you for having us over here. Friends, you know that Airbnb is one of the world's largest marketplaces for unique, authentic places to stay and things to do. And I will come to unique and authentic and why our partnership with Seva represents that. And we offer over 7 million accommodations across 220 regions and countries of the world, which means no matter where you go in the world, you will always have one of the lovely hosts ready to welcome you.
We've also helped millions of hospitality entrepreneurs monetize their spaces and passions while keeping the financial benefits of tourism in their own community. And I think for Airbnb, that is really important, that the benefits of tourism need to stay within the community. Airbnb community has always been powered by women, and it's true even today. Women hosts play an immensely significant role in the role of in travel and tourism sector across the world, and in India indeed, and are driving the future of travel. More women than men are Airbnb hosts today globally, and we are committed to increase the share of Indian hosts that are women each year. Women host in India, just to give you a few stats, just to highlight the point that I'm trying to make, women host in India earned over 16 million rupees during the pandemic as the lockdown opened up across the country. 55% of new hosts who started hosting during the pandemic are women. 18,000 women across the world have begun hosting during the pandemic, each with only one listing. So we want to highlight that these are not some big professionals running hotels or hospitality industry. These are new hosts, new micro entrepreneurs that we have helped create. And these women have earned over $600 million since the pandemic struck. The Airbnb community has always been powered by women, like I said, and we estimate that 55% of our 4 million hosts globally, that is about over 2 million hosts, are women. In addition, our community partnerships are aimed at economically empowering and creating opportunities for women in India. And there are two things I just want to highlight very briefly. One is that we partner with organizations like Seva to bring women on board and create hosting. But we also work with organizations like Digital Empowerment Foundation, with whom we work to train about 15,000 women across the country on digital skills so that they could become potential hosts on the platform. So, brief journey of Airbnb since we started in 2008, and how our focus on women hosts has helped women across globally. गुजरात में तो मानते हैं कि हम मेहमान को अतिथि देवो भव, हमारे में ऐसी बहुत खासियत है कि हम मेहमान को बहुत अच्छी तरह से रख सकते हैं। मेहमान तो आवे, हमारे घर आवे तो पहला हमें याने आओ एम कहीं बेहो पानी, पर जे हमारा कने जे कड़ा से, जे हमारे रीति रिवाज में से। आजे आनंद आनंद रे आनंद मारी मंडरी माँ सेवा जो है वो जो असंगठित बहने जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर की जो बहने हैं उनको संगठित करके उनकी एक आइडेंटिटी उनकी एक जो पहचान है खुद के काम की वो दिलवाती है और उनको पूर्ण रोजगार और स्वावलंबन जो रोजगार है उनमें वो कैसे आगे बढ़कर ताकि वो अपने पूरे घर को अच्छे से आगे ले पाए वही काम करती है सेवा सुरेंद्रनगर देश में 65,000 मेंबर है उसकी इनकम नहीं होती क्योंकि खेती में काम करते हैं पशुपालन में काम करते हैं तो हमें नया रोजगार क्या देना है तो हमारा नया रोजगार एडमिन के साथ जुड़े हम सब एक में तो हमारा काम का भी प्रचार होगा ये अगर अपने घर में रह के ही वो आगे बढ़ेगी तो उसमें दूसरों को खिलाने के साथ खिलाएगी तो सही पर उसको खुद को रोजी मिलेगी मना मन बहु हार लाग्यो मने बधे जो आ देजो ने मने एवं लाग्यो हूँ हवे आगळ वधीश गरीब ने लई जासी हमारा खाना और उनका खाना अलग होता है तो हम किस तरह से खाना बना रहे हैं जैसे कि हमारी बाजरी की रोटी है तो वो लोग को भी सिखाते हैं Can't resist but say
Tejas bhai, you will have to correct me. Mahan Ache. Yes, perfect. Yes, great, thanks. Yeah, please, Vinny. I think it's only appropriate to bring Tejas bhai here. Tejas bhai, aap सेवा के बारे में कुछ बताइए और जितना काम आपने किया है बहनों के साथ में टू ब्रिंग देम अप टू मेक देम होस्ट आई थिंक इट विल बी लवली टू हियर फ्रॉम यू अबाउट देयर जर्नी श्योर नमस्ते सबको खास तौर से मैं रुपिंदर जी का भी बहुत मतलब आभार मानता हूँ कि उन्होंने आज हमें ये मौका दिया और ये प्लेटफॉर्म दिया मैं सेवा के साथ पिछले 20 साल से जुड़ा हुआ हूँ और हम लोग सेवा में संकलित अभिगम से काम करते हैं मेरा जो मुख्य काम है वो मैं ये काम देखता हूँ कि किस तरह से टेक्नोलॉजी से बहनों के जीवन में बदलाव आ सकता है और किस तरह से टेक्नोलॉजी से गांव में बहनों को उनकी जो भी इनकम हो रही है उसमें किस तरह से वो इनकम किस तरह से टेक्नोलॉजी से बढ़ सके तो मेरा मुख्य काम ये है सेवा की हम बात करते हैं सेवा 1972 में उसकी गुजरात में अहमदाबाद से उसकी स्थापना हुई थी और हमारे जो फाउंडर है उनका नाम है श्रीमती इलाबेन भट्ट इलाबेन जो है वो काफी मतलब अरसे से मजूर महाजन में काम करते थे और उन्होंने देखा कि जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर के जो लोग हैं उनका सुनने वाला कोई नहीं है तो उन्होंने मजूर महाजन से काम छोड़कर ये सेवा की एक शुरुआत की थी और आज सेवा टोटल 14 जिले गुजरात में और 16 स्टेट भारत में सभी जगह पे काम कर रही है और 150 से भी ज्यादा ट्रेड है जिसमें सेवा बहनों के साथ जुड़ी हुई है और बहनों के संगठन का काम कर रही है और हम अगर एयरबीएनबी की और सेवा की पार्टनरशिप की बात करते हैं तो 2016 में हमारी जो डायरेक्टर है श्री रीमा बेन नाणावटी उनको उनकी एक सोच थी कि हमारी गांव में बहुत सारी बहनें हैं उनके पास बहुत बड़े घर होते हैं गांव के काफी अलग ट्रेडिशंस होते हैं उनका कल्चर बहुत डिफरेंट है वी हैव लाइक बहुत ही मिक्स कम्युनिटी है हमारे पास और उनकी तो किस तरह से हम एक बहनों की आइडेंटिटी को बाहर ला सकते हैं किस तरह से हम जो गांव का कल्चर है उनके ट्रेडिशंस है उनको हम लाइव बना सकते हैं और बाहर ला सकते हैं तो इसी सोच से हमने शुरुआत में एक मीटिंग की थी हमारे 3 डिस्ट्रिक्ट्स में से मेहसाना पाटन एंड सुरेंद्रनगर इन 3 डिस्ट्रिक्ट से हमने ये शुरुआत की थी और हमने तकरीबन 25 जितनी बहनों को उस मीटिंग में बुलाया था और अगर हम गुजरात में होस्टिंग की बात करते हैं और स्पेसिफिक हम होम स्टे की बात करते हैं तो सिटी में भी इतने लोग होम स्टे के बारे में अवेयर नहीं है अगर हम देखें तो आज है पर जब हम अगर 2016 की बात करते हैं तो उस टाइम पे नहीं थे हम ये डेफिनेटली बोलते हैं कि अतिथि देवो भव पर एक सबसे बड़ी चैलेंज है कि अतिथि देवो भव लेकिन ये अतिथि कौन तो उनके जो भी फ्रेंड्स होते हैं या फैमिली मेंबर्स होते हैं ये उनके लिए अतिथि होते हैं पर अगर गांव में अभी भी आज जाओ और कोई भी आउटसाइडर जो भी आते हैं तो वो उनके लिए मतलब कोई अनजान व्यक्ति आएगा और आपके घर में रहेगा तो ये जो सोच है वो बदलनी और इस सोच को पूरा मतलब देना कि होम स्टे क्या होता है किस तरह से आप होम स्टे के मतलब आपका जो घर है उसको किस तरह से आप होम स्टे में कन्वर्ट करके जो मेहमान आएंगे उससे आपको इनकम होगी तो ये एक माइंडसेट जो है वो बनाना वो भी एक बहुत बड़ी चैलेंज थी हमारे लिए पर सेवा के साथ बहनें काफी सालों से जुड़ी हुई है तो उनको एक ट्रस्ट भी होता है
कि हम अगर सेवा का कोई मतलब हम नया इनिशिएटिव है तो वो डेफिनेटली हमारे लिए कुछ ना कुछ अच्छा होने वाला है। तो इनिशियली हमारे साथ 9 बहनें तैयार हुई थी और जिसमें हमने 2016 में हमने ये 9 बहनों के साथ शुरुआत की, जिनको हमने सिर्फ 9 बहनों को नहीं, हमें ये पता था कि ये उनके घर जाके गेस्ट रुकने वाले हैं और उनको ये बहुत समझाना जरूरी था कि जो नॉर्मल आपके रिलेटिव्स जब आते हैं वो गेस्ट और ये जो गेस्ट आने वाले हैं उनके बीच क्या तफावत रहेगा। तो हमने ये 9 जो होस्ट हमने शुरुआत में आइडेंटिफाई किए, तो उन सिर्फ होस्ट की नहीं पर उनके पूरे फैमिली की हमने पूरी ट्रेनिंग की, जिसमें हमने शुरुआत में उनको हॉस्पिटैलिटी पे ट्रेनिंग दी कि किस तरह से गेस्ट आते हैं तो क्या क्या चीजें ध्यान रखनी है, क्या क्या क्लीननेस का आपको ध्यान रखना है, किस तरह से आपको लाइक अगर हम खाना भी परोसते हैं तो किस तरह से परोसना है। तो ये सारी जो चीजें हैं उसका हमने एक वर्कशॉप किया। उसके बाद एयरबीएनबी के साथ रह के हमने उनके जितने भी घर हैं तो वो सारे घरों को हमने विजिट किया और विजिट करके हमने जो भी बेसिक स्टैंडर्ड्स जो होते हैं उस वहां तक हम उनको कैसे लाए, उसके लिए जो जो बदलाव करने थे उनके घर में, छोटे मोटे जो बदलाव करने थे तो वो हमने उनको सजेस्ट किए और वो बहनों ने भी वो बदलाव किए। और उसके बाद हमने पूरी एयरबीएनबी के साथ रह के फोटोग्राफी और उसकी मदद से पूरी एक हमने लिस्टिंग क्रिएट की। तो शुरुआत में हमने अगर मैं बताऊं तो 2017 में मार्च महीने में हम रेडी हो गए थे, पर सेवा को कोई टूरिज्म का एक्सपीरियंस नहीं है, कोई भी टूरिज्म सेक्टर का कोई अनुभव नहीं है तो हमें ये नहीं पता था। तो हमने जब मार्च में ये सारे जो बहनें हैं उनको हमने एक एक्सपोजर भी दिलवाया था कि किस तरह से बाहर होम स्टे चलते हैं, तो हमने वो भी उनको दिखाया था। तो बहनें भी काफी एक्साइटेड थी कि हाँ अभी हमारा घर रखा है तो हमारे यहाँ पे भी इस तरह से गेस्ट आएंगे। पर शुरुआत में ये हुआ कि हमने मार्च 2017 में सारे घर लिस्ट कर दिए थे और हमने काफी मतलब मार्च से लेके अगस्त तक हमें कोई भी बुकिंग नहीं आई, एक भी बुकिंग नहीं आई। तो बहनें काफी मतलब वो उनको ऐसा हो गया था कि ये क्या हो रहा है, क्यों हमें तो कोई आ ही नहीं रहा है, हमारा घर बहुत दूर है, गांव में है तो कोई आ नहीं रहा है। तो ये सारी चीजें हो रही थी पर उस टाइम पे हमें ये नहीं पता था कि जब मार्च से लेके ऑलमोस्ट जुलाई एंड तक गुजरात में बहुत ही गर्मी रहती है और उस गर्मी के दौरान कोई भी टूरिस्ट आते नहीं है। तो सबसे बड़ी मतलब वो हमें पता चला 2 साल के बाद जब हमने पूरा जो जितने भी गेस्ट आए उसके डेटा एनालिसिस किए, उसके बाद हमें पता चला। पर ये जो टाइम था उस टाइम में हमने ये जो बहने हैं उनकी काफी सारी ट्रेनिंग की थी, जो सेवा मतलब हर महीने उनके साथ एक सेशन रखता था और एक तालीम हम करते रहते थे क्योंकि इट इज वेरी डिफिकल्ट क्योंकि जो गेस्ट आने वाले हैं वो कौन सी लैंग्वेज बोलने वाले हैं वो भी नहीं पता है। और इट्स नॉट अबाउट लाइक लिमिटेड टू इंग्लिश क्योंकि अभी तक की बात करते हैं तो मोर देन 4,500 गेस्ट हैज विजिटेड सेवाज होम स्टे। और इनिशियली जब हमने शुरू किया तो हमने 9 होम स्टे से शुरू किया था और 3 डिस्ट्रिक्ट से शुरू किया था। आज हमारे टोटल कुल मिला के 40 होम स्टे है और वो 7 अलग अलग डिस्ट्रिक्ट से है। और मैंने जिस तरह से बताया कि 4,500 से भी ज्यादा मेहमान अभी तक आ चुके हैं और वो 15 से 18 अलग अलग कंट्री से आए हुए हैं। तो उनके लिए ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज था कि सिर्फ इंग्लिश सीखेंगे तो जापान से भी गेस्ट आते हैं उनको भी इंग्लिश नहीं आती है, वो जापानीज बोलते हैं,
तो उसके लिए हम क्या करेंगे। तो हमने बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीजें की, जिस तरह से मैं अगर स्पेसिफिक टेक्नोलॉजी की बात करता हूँ तो हमने बहनों को गूगल ट्रांसलेट यूज करना सिखाया कि किस तरह से आप गूगल ट्रांसलेट यूज कर सकते हो। और उससे भी पहले जब इनिशियल, अगर हम इनिशियल स्टेज की बात करते हैं, तो हमने क्यू कार्ड्स बनाए थे। तो वो क्यू कार्ड्स में बेसिकली ऐसा होता है कि एक हमने जो मेहमान आते हैं तो रोजमर्रा की जो जिंदगी हमारी रहती है उसमें किन चीजों की जरूरत पड़ती है, तो उसकी हमने एक पूरी पिक्चर बुक उनको बना के दी थी सभी होस्ट को, ताकि वो पिक्चर दिखा के भी होस्ट के साथ कम्युनिकेट कर सकते हैं। और हमने बेसिक कुछ कुछ जो इंग्लिश वर्ड है तो वो हमने उनको सिखाए थे। जैसे गौरी बहन है, वो तो काफी बहुत ही रूरल है, रूरल इंटीरियर से है, पर जब भी गेस्ट आते हैं तो हमने जो उनको बेसिक वर्ड सिखाए हैं, टी विदाउट शुगर, विथ शुगर, विदाउट मिल्क, विथ मिल्क, तो दीज आर दी लाइक वेरी बेसिक वर्ड्स, बट उनसे उनका कम्युनिकेशन काफी अच्छी तरह से हो जाता है। और बाकी अगर गेस्ट को कुछ भी जरूरत है तो हमने क्यू कार्ड्स भी रखे हुए थे, जो क्यू कार्ड से वो गेस्ट बता सकते हैं कि आई नीड हॉट वाटर, मुझे ये चाहिए, मुझे ये चाहिए। तो उस तरह से भी हमने शुरुआत में कम्युनिकेशन शुरू किया। जैसे जैसे हम गेस्ट आते गए, हमने खुद के लेवल पे भी, एयरबीएनबी पे तो डेफिनेटली गेस्ट रिव्यू लिखते हैं, पर हमने खुद के भी रजिस्टर हर एक घर के लिए बना के रखे हैं, जिसमें जो भी गेस्ट आते हैं वो अपने फीडबैक भी देते हैं, और वो अपने फीडबैक में जो भी लिखते हैं उस पर हम वापस जाके उसके ऊपर काम करते हैं, और उसके बेसिस पे हम उसको ज्यादा से ज्यादा इम्प्रूवमेंट करते हैं कि हम क्या इसमें बेहतर एंड बेहतर कर सकते हैं। और जो एक होस्ट के साथ हमारा हर महीने एक मीटिंग होता है सभी होस्ट के साथ, और इसमें एयरबीएनबी भी हमारे साथ जुड़ता है, और हमारे जो डायरेक्टर है श्री रीमाबेन नाणावटी, वो भी हमारे साथ कंटिन्यूसली इस प्रोसेस में इन्वॉल्व रहते हैं, ताकि हम इसको ज्यादा अच्छे से अच्छे बना सकते हैं। वैसे अगर हम देखें तो गुजरात में हमारी 10 लाख मेंबरशिप है, लेकिन अभी हम सिर्फ जो हमारे 40 होस्ट है, तो हमारे और हमारे पास 500 बहनों की और रिक्वेस्ट आके पड़ी है कि उनको भी अभी होस्ट बनना है, उनको भी अपने घर होस्ट करने हैं। पर हम ये भी चाहते हैं कि हम उन एक क्वालिटी जो होती है गेस्ट को, जो एक क्वालिटी मिलनी चाहिए वो मिले, और उसी प्रकार से वो आगे बढ़े। तो हम धीरे धीरे इसका एक एक्सपांशन भी कर रहे हैं, और अभी तक हम गुजरात में हैं, हम धीरे से आगे जाके हम गुजरात के बाहर जो भी स्टेट्स हैं वो बाकी स्टेट्स में भी जा रहे हैं। अगर मैं बात करूं कि इससे जो बहनों की लाइवलीहुड है उस पे बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ा है, और काफी टू वे लर्निंग हम जो बोलते हैं वो उस लर्निंग का भी काफी मतलब काफी उनमें उनका प्रभाव पड़ा है, और काफी बदलाव भी आया है। तो अभी अभी ऐसा भी है कि जब भी गेस्ट आते हैं तो गांव में बहुत सारे यंग पढ़े लिखे लड़के होते हैं, और जब भी वो फॉरेनर्स को देखते हैं गांव में तो वो भी बहुत एक्साइटेड होते हैं, और वो जो होते हैं वो भी गेस्ट के साथ काफी कुछ कम्युनिकेट करते हैं। तो गांव में भी काफी कुछ इससे बदलाव आता है, और गांव लेवल पे भी काफी लोग बदलाव महसूस करते हैं। तो हम थोड़ा होस्ट के, हमारे साथ आज होस्ट भी है, हम उनसे भी थोड़ा सुनेंगे। और जैसे अगर हम गौरी बहन की बात करते हैं, तो गौरी बहन की अगर हम उनकी पूरी फैमिली की एक साल की अगर हम इनकम देखते हैं तो 30,000 रुपये रहती है उनकी पूरी फैमिली की इनकम। बट जब जैसे ही उन्होंने ये शुरू किया, तो हम जब सीजन बोलते हैं तो सीजन का मतलब ये है कि अगस्त मंथ से लेके फरवरी एंड तक हमारे यहाँ पे काफी सारे गेस्ट आते हैं, और वो जो गेस्ट है
उससे उनकी जो इनकम है वो पहले मतलब 2018 में जब उनका चलने लगा और बहुत सारे गेस्ट आने लगे तो उस टाइम पे उनकी इनकम जो है वो 1,60,000 तक गई थी, और 2018 में उनकी जो ये इनकम है वो 2,30,000 रुपए तक गई थी। तो ये बताती है कि उनको काफी सारी मतलब उनकी जो एम्प्लॉयमेंट है उसमें भी वो काफी सारा बढ़े हैं। और धीरे धीरे हमने उनको जो एयरबीएनबी का जो प्लेटफॉर्म है वो प्लेटफॉर्म की भी पूरी तालीम दी कि किस तरह से गेस्ट रिव्यू लिखते हैं, किस तरह से गेस्ट मतलब उनके सुझाव बताते हैं। तो उनको ये भी लगता है कि हाँ मेरे यहाँ पे 25 गेस्ट आए और वो 25 में से 20 गेस्ट का कहना ऐसा है कि हाँ वेस्टर्न टॉयलेट होना चाहिए। तो वो गेस्ट के जैसे जैसे रिव्यू आते हैं और उनको जिस जिस तरह से इनकम होती है तो गेस्ट के लिए क्या क्या उनका मतलब बेनिफिट है और क्या क्या एमिनिटीज है जिसको वो बढ़ा सकते हैं तो वो उसके साथ साथ वो भी बढ़ाते हैं। और जब भी गेस्ट आते हैं तो कल्चरल प्रोग्राम जो है मतलब वहाँ के जो लोकल फोक डांस है वो जो कल्चरल सारे इनिशिएटिव्स हैं तो उनको भी वो प्रेजेंट करते हैं गेस्ट के सामने और गेस्ट को भी बहुत अच्छा लगता है। मैं ये बता सकता हूँ कि हमारे जो टॉप मोस्ट हमारे गौरी बहन जो होस्ट है हमारे उनके यहाँ पे सबसे लंबा जो स्टे है वो 16 दिन का है। मतलब एक फैमिली जो है पूरा वो 2 दिन की बुकिंग करवा के आया था और 2 दिन के बाद वो पूरे 16 डेज तक उनके यहाँ पे उन्होंने स्टे किया था फैमिली में। तो ये एक मतलब बहुत ही लंबी जर्नी है और हमें भी अभी आज मतलब 4 साल 5 साल के बाद सेवा ने भी इसमें काफी सारे एफर्ट्स किए हैं और हमने कंटिन्यूसली जो भी बैकएंड में जो भी डेटा जनरेट होता है तो वो डेटा के हिसाब से हमने काफी सारे इम्प्रूवमेंट्स करने के भी ट्राई किए हैं। जैसे अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स हैं तो अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स में हमने गेस्ट की प्रोफाइल जो है उसको भी हमने काफी मतलब स्टडी किया है। तो अगर हम जैसे देखते हैं तो पाटन डिस्ट्रिक्ट है वहां पे काफी सारी हिस्टोरिकल प्लेसेस हैं तो पाटन डिस्ट्रिक्ट की जो मोस्ट ऑफ गेस्ट प्रोफाइल्स जो रहती है वो वहां पे ज्यादातर फॉरेनर्स आते हैं और वो भी कच्छ में जब रन फेस्टिवल होता है कच्छ वाइट रन फेस्टिवल जो होता है वो 2 से 3 महीने तक चलता है और उस टाइम पे काफी सारे जो फॉरेनर्स ट्रैवलर्स हैं वो दिल्ली से आते हैं और दिल्ली से बाय रोड जयपुर से होके पाटन होके फिर वो कच्छ में जाते हैं। तो इन बिटवीन वो इतना जो लंबा ट्रैवल उनका होता है वो बाय कार ट्रैवल करते हैं और ये जो ट्रैवल करते हैं उसमें वो एक नाइट का स्टे ढूंढते हैं और उसकी तो ये सारा भी हमने काफी कुछ स्टडी किया है कि किस टाइम पे किस टाइप के गेस्ट ज्यादा आते हैं। जैसे हमारे मेहसाणा डिस्ट्रिक्ट में हमारे होम स्टे हैं तो वहाँ की हमने गेस्ट प्रोफाइल देखी है। मेहसाणा डिस्ट्रिक्ट जो है वो पूरा इंडस्ट्रियल जोन है तो वहाँ पे हमारे जो मैक्सिमम गेस्ट प्रोफाइल जो रहती है वो लोकल ट्रैवलर्स हैं जो कि आसपास में काफी सारा इंडस्ट्रियल एरिया है तो वहाँ पे काम के लिए ज्यादातर आते हैं तो ऐसे गेस्ट आते हैं। तो हम ये सारी प्रोफाइल्स भी हम देखते हैं और आज की डेट में हमारे पास मतलब 40 होस्ट हैं जो बहुत ही अच्छी तरह से होस्टिंग कर रहे हैं। थैंक यू। वेल थैंक यू सो मच तेजस भाई. इतने सवाल मेरे अपने ही माइंड में इतने आ चुके हैं ऑलरेडी और वो हम बाद में ऑफ कोर्स पूछेंगे. आई थिंक देयर इज अ वीडियो दैट हैज टू बी प्लेड बट ऑन द लैंग्वेज पार्ट व्यूअर्स आई मस्ट शेयर विद यू दैट आई डोंट थिंक हमें इन चीज़ों से इतना घबराना चाहिए. आई वॉज इन जापान कपल ऑफ ईयर्स बैक एंड आई डोंट स्पीक इवन अ वर्ड ऑफ जैपनीज बट बिलीव मी आई गॉट अलॉन्ग एवरीवेयर विदाउट एनी हैसल. आपने गूगल ट्रांसलेट की बात की
मैंने ड्राई क्लीन में कपड़े भी देने थे तो मैं वहां जाके भी स्टोर पे लिख देती थी और वो गूगल ट्रांसलेट हो जाता था। तो इतना टेक्नोलॉजी ने इतने ऑप्शंस खोल दिए हैं सबके लिए, एंड क्यू कार्ड्स ऑफ कोर्स बहुत अच्छे आइडियाज हैं। सो अगर वो कहते हैं ना कि अगर कोई करने की इच्छा हो तो रास्ते अपने आप बनते हैं, सो आई थिंक दिस इज अ ग्रेट हाईलाइट फॉर दैट। एंड आई थिंक एट दिस पॉइंट वी वांट टू शो अ वीडियो परहैप्स विनीता। रविंदर मैम पहले हम अपनी बहनों से सुन लें, गौरी बहन और मीता बहन से, उसके बाद वो वीडियो प्ले करेंगे क्योंकि वो एक गेस्ट है, वो अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगी उस वीडियो में। बिल्कुल गौरी बहन आपनो स्वागत छे। जी जी नमस्ते नमस्ते, देखो अपना देश में आपका दोनों बहनों का बहुत बहुत स्वागत। गौरी से मारो गांव बगुचा से कान को हाथल पर से दिलो पाटन से રોજી રોટી નતી, પેટ પીવા પાણી નતું, બહુ તકલીફ પડી છે, બહુ બહુ એટલે બહુ એમ કરતા કરતા રીમા બેન ત્યારે અહીંયા ગામમાં પાણી પુરવઠા બોર્ડ સાથે સર્વે કરતા હતા, ત્યારે કારીગરી તો હતી પણ ખબર નથી કે આમાંથી રોજગારી મળશે। રોજગારી મળી પણ મહેમાન આવતા હતા ને જતા હતા, કોઈ રોકાતા નતા કે ખબર નતી કે આવી રીતે આવશે, પણ અહીંયા અમદાવાદ મીટિંગ માં આવી અને એક સીડી દેખાડી તેજસભાઈ કે સીડી જોવાની છે સાલાવાડ ગામ ની હતી, તો એને એના ઘર મૂક્યા હતા, ત્રણ રૂમ હતા એમાંથી એક રૂમ મૂક્યો હતો અને એમાંથી રોજગારી કમાતા, ત્યારે મને એમ જો અમારા ભાઈ વાળા રોજ પૂછતા હતા કે તમે તો રોજ મીટિંગમાં જાઓ, રોજ આવો, વ્રત કામ કરો, અમે શું કરશું? તો આજે મેં મારું મને એમ થયું મારું ઘરે હું મૂકું, મારું ઘર તો મૂક્યું પણ મને એમ થયું કે લઈને મારી બેન નું મૂકું, એનો દીકરો અપંગ હતો તો એ રોજગારી કમાય। તો પહેલી વાર ના એક મહેમાન આવ્યા હતા સિક્કિમથી આવ્યા હતા, કેવી રીતે રાખવા, કેવી રીતે વર્તન કરવું, રોજગારી તો મળી, રોજગારી મળી, સેવાનો સંદેશો ગયો, કોઈ જાણતા હતા કોઈ નતા જાણતા, અમારે જવું જોતું હતું એને બદલે અમારે ઘરે આવે છે, એટલે અતિ ભવ દેવો માને પણ અમારો પરિવાર જેમાં સંકળાઈ ગયો, જેને અમને ગુજરાતી નામાં થયા હતા, આજે પણ હું પણ થોડું થોડું ઇંગ્લિશ પણ સમજી છું અને રોજગારી મળી તો અમારે બાથરૂમ ને સંડા થતા હાવ હાદા નદી અમારા હતા, તો પણ અમને અમને શ્રમ આવતી હતી, આવામાં થાશે આવી હતી, આવામાં નીચે આવી રહી છે, કેવી રીતે રાખશે પાણીની તંગા, તો મને રોજગારી મળી તો મને ઇંગ્લિશ ટોયલેટ કહેવામાં આવ્યું હતું, તો મને એમ જેવું મેં કીધું આ મને રોજગારી મળે તો જરૂર બનાવું, તો મેં બનાવ્યું, એમાં અમુક મહેમાન રહી પણ ગયા છે અને મને પૈસા મળ્યા ત્યારે હું બનાવી હતી, શું 1 લાખ ને કરશે ને હું ન બનાવી હતી, પણ હું 1 50 રૂપિયા 100 રૂપિયા કમાણી એ પીરા, પણ આજે હું 1.5 લાખ રૂપિયા પહેલા વર્ષ કમાણી, પછી 2 લાખ રૂપિયા કમાણી, ત્યારે મારા ઘર વાળા બધા પણ સંકળાઈ ગયા કે હવે અમારે ક્યાંય જવાની જરૂર નહીં પડે, અને હજી પણ અમારી અમુક બેનો કહે છે એના ઘર પણ મૂકવો છે, આવી ઘરે બેઠા રોજગારી ક્યારે મળે, સેવા હતી ત્યારે સેવાનો ભાવ ક્યાંથી આવ્યો, સેવા છે, પણ અમે બેનો અમારા ઈલાબેન રીમાબેન ઈ તો ના હતા તો અમે પણ ના હતા, અમારી સેવા ના હતા તો કદાચ અમારા ઘર પણ ન મૂક્યા, અમારી સેવા ના હતા તો અમારી કારીગરી પણ નષ્ટ થઈ ગઈ અને અમને રોજગારી ન, અને પછી ભાષામાં બહુ તકલીફ પડવા મળી, તો મેં જાણ્યું કે મેહુલ ગૂગલ ટ્રાન્સલેશન કરવાનું તને આવડે તો આપણે આ મહેમાનને કોઈને બહારથી નથી લાવતું, આપણને ખબર પડે, તો એ પણ અમને આવડી ગયું, મને નતું આવડતું
मिल्क कॉफी के ने कहवाय, ब्लैक कॉफी के ने कहवाय, टी के ने कहवाय, शुगर के ने कहवाय, नॉज के ने कहवाय, आइस के ने कहवाय, ई पण हूं मारी वरुणती ने शीखी छु, मने एवी रीते आवडे छे। तो आज मने एवू छे के मारू घर पूछता पूछता आवे छे, मने बहु खुशी छे, अति खुशी छे, अने वधारे रोजगारी, पण एक खुशी तो छे, पण आ दुनिया मां जे कोरोना वायरस आयो जेनाथी आखा विश्व मां आखी सेवा मां आखा देह मां वेर विखंड थई गयो छे, पण भले कोरोना आवे आपणे कही छी भगवान ने प्रार्थना करी के दातो रे फरी शुरुआत करी अने अमने रोजगारी मळे ने आखी दुनिया ने पण रोजगारी मळे अने वधारे वधारे तमे मददरूप थाजो विनीता बेन अने रुपिंदर बेन, जरूर ने जरूर अमारा साथे रहेजो अने आ काम ने साथे रही आगळ वधारी। जय सेवा, जय श्री। बद्दो धन्यवाद, जरूर आऊंगी। मीता बेन, आप अपने बारे में बताना चाहेंगी, आपका क्या अनुभव रहा सेवा के साथ में और एयरबीएनबी में आप होस्ट बनी? मीता बेन, आप हिंदी में बता सकते हैं। नमस्ते, नमस्ते, मेरा नाम मीता सोलंकी है और मेहसाणा डिस्ट्रिक्ट में स्वास्थ्य मिला सेवा खेत मजदूर एसोसिएशन में मैं 22 साल से ट्रेनिंग का काम देख रही हूँ और सेवा की मास्टर ट्रेनर हूँ और सेवा में मैं दूसरी पीढ़ी की तरह से काम कर रही हूँ। मैं अपनी बात बताऊँ कि मेरी मम्मी सेवा में थी और मैं भी सेवा में काम कर रही हूँ और मेरी लड़कियां भी अभी सेवा में जुड़ रही है वो। तो हम हमारा अनुभव बताए कि जो गौरी बहन ने बताया, इसके साथ मैं मेरा खुद का भी अनुभव बताऊंगी कि 2016 में जब हमारा एयरबीएनबी का काम शुरू हुआ तब हमको पता नहीं था कि कैसी तरह से करना है, लेकिन हमारे साथ जो माया बहन है, तेजस भाई है और हमारा जो रीमा बहन था, उसे बताया कि हमारे घर गेस्ट तो आते हैं लेकिन हम ऐसे खाना खिलाते हैं और उसको रखते भी है, लेकिन हमको एक काम हमारा नया था तो इसके में हम कैसी तरह से आगे काम करेंगे। लेकिन हमारा जो बहन का जो सोच था कि बहन के घर का जो मकान होता है उसकी जगह होती है तो उसका हम कैसे तरह से इसमें से रोजगारी कमाए और आमदनी की तरह से हम आगे बढ़े और बहनों को भी आगे बढ़ाए। तो हमने हमारा मकान शुरुआत में हमने तीन घर से शुरू किया था, जैसे इसमें माया बहन है, मैं हूँ और वाली बहन है मेहसाणा डिस्ट्रिक्ट में। शुरुआत में मुझे भी बहुत डर था लेकिन हमको जैसे बताया तेजस बहन की काफी ट्रेनिंग भी मिली और हमारे तिलोनिया में एक एक्सपोजर हुई, वहां हमने देखा कि वहां जितका जो एरिया था वो बहुत जैसे रण विस्तार बोलते हैं वहां था, वहां कोई पानी की सुविधा नहीं थी, लाइट की सुविधा नहीं थी, टॉयलेट भी नहीं था, तो भी वहां गेस्ट आके रुकते थे। लेकिन वहां से हमारा घर देखे तो काफी हमारे घर में तो हमने बहुत सुविधा भी रखी थी लेकिन 8 महीने तक हमारे घर कोई गेस्ट नहीं आया। तो हम बार बार तेजस भाई को वो भी बताते थे कि हमारे घर कोई गेस्ट नहीं आ रहा, गेस्ट नहीं आ रहा, तो हम क्या करेंगे, हम कहीं दूसरे को भाड़े पे रखेंगे तो हमको मंथ में 2,000-3,000 भाड़ा मिलेगा लेकिन अभी तक तो कोई गेस्ट नहीं आया। और बाद में हमारे यहाँ पे एक बाहर से अमेरिका से डेनियल भाई आया था, वो हमारा फर्स्ट गेस्ट था और वो इंग्लिश में बोलते थे लेकिन हमको भी मुझे इंग्लिश नहीं आता है, मैं समझ सकती हूँ लेकिन बोल नहीं सकती, लेकिन मेरी जो दो लड़कियां है, मेरी जो 12वीं कक्षा में पढ़ती तो वो दो लड़कियां मुझे हेल्प करती है और खाना वाना बनाने में भी मुझे हेल्प करती है। मेरा सास है वो 75 साल की है, वो भी हेल्प करती है और मेरा हस्बैंड है वो भी मुझे कुछ नाश्ता बनाना है, खाना बनाना है, कुछ बाहर से कुछ लाना है तो वो भी मुझे हेल्प करता है। तो इस काम से मेरा परिवार में भी काफी बदलाव हुआ है और मेरा परिवार जैसे मेरा समाज है, मेरा मेरा ससुर था जब शुरू काम हुआ तब मेरा ससुर थे लेकिन अभी तो वो डेड हो गए हैं, लेकिन उसको भी बहुत अच्छा लगता था काफी बाहर से, जैसे अफगानिस्तान है, श्रीलंका है, नागालैंड है, सिक्किम है, वहां से मेरे घर ज्यादा लोग आए थे। मैं तो बाहर जाती थी, मैं खुद अफगानिस्तान, श्रीलंका, आसाम, मेघालय वहां जाके भी मैं रहती थी, मैं आके सबको बताती कि यहाँ का कल्चर ऐसा है।
लेकिन वो जब मेरे घर आते हैं, मेरे साथ बैठ के खाना खाने खाते हैं, एक वीक जैसे दिवाली का त्योहार था तो दिवाली में अब वो आए थे और हमारे यहाँ फूलों का गरबा होता है जैसे ट्रेडिशनल हमारा कल्चर है, तो वो गरबा में वो आए थे, तो हमारे गांव में काफी लोग जैसे देखने के लिए आए थे वो, और अभी भी बताते कि ये दिवाली का त्योहार गया तो वो बोलने लगा कि आपके घर क्यों गेस्ट नहीं आया, तो उसको भी इंतजार होता है गांव वाले को, लड़का है बाहर के बड़े बड़े जैसे सरपंच है पंचायत के सदस्य उसको भी ऐसा होता है, तो वो भी राह देख रहे हैं। और इस काम से मेरे परिवार में भी बदलाव हुआ है, मेरा समाज में मेरा मान बढ़ा है, और दूसरी वह बात है कि मुझे तो आमदनी मिली लेकिन हमारे गांव में जो बहने हैं, जैसे मैं ऑफिस में जाती हूँ लेकिन घर में कुछ काम करना है तो मैं कोई बहन रखती हूँ तो उसको भी पैसा मिलता है। और गाड़ी की बात बताए कि जैसे बाहर से कोई गाड़ी हम करवाते हैं तो उसको भी पैसा मिलता है, लेकिन मेरे पास खुद की इको है तो कोई किसी को रात में भी गेस्ट को एयरपोर्ट छोड़ना है तो मेरा हस्बैंड छोड़ने के लिए जाता है तो उसमें भी मुझे आमदनी मिलती है। और मेरा जो मकान है जो वो जॉन एरिया में है, जैसे कलोल है, कलोल के आसपास जैसे हम मैसाना है जिस पर गांधीनगर है तो बीच में है, तो और आसपास इंडस्ट्रियल एरिया है तो काफी मेरे को टीचर है स्टूडेंट है, और अमेरिका से ओहायो है वहां से भी वो आए थे और एक वीक सिर्फ आराम के लिए आए थे और आराम मेरा मकान में रह के उसको बहुत सुकून मिला था और उसका भी हमने रिव्यू लिया था। तो इस तरह से हमको सेवा और हमारा जो हम सब एक का काम था तो इसमें से मेरा मान बढ़ा है, समाज में मान बढ़ा है और काफी सीखना मिला है। जैसे मैं बताऊं कि हमारे एयरबीएनबी का लोगो हमारे मोबाइल में है तो जैसे माया बहन को पता नहीं है कि मैसेज आया था, मैं तुरंत उसको कॉल करके या व्हाट्सएप मैसेज के बताती कि मैसेज आया आप तुरंत रिप्लाई करो, तो वैसे तरह से भी हमारा कम्युनिकेशन रहता है। और जैसे गूगल ट्रांसलेट की बात करें तो वो भी हम यूज करते हैं, और मैं मेरा कोई भी गेस्ट आते हैं मैं फेसबुक पे रखती हूँ तो वहां से भी सारे लोगों का रिव्यू आता है। तो अभी इसके साथ रह के हमको बहुत सीखना मिला है और समाज में मान बढ़ा है, ऑफिस में जैसे हमारी सेवा संस्था में भी हमारा मान बढ़ा है और सेवा की हम बहुत आभारी है और एयरबीएनबी की भी बहुत आभारी है। लेकिन अभी भी जैसे गौरी बहन ने बताया कि कोरोना का चलता है तो इसमें हमको काफी नुकसान हुआ है क्योंकि अभी भी हमारे घर का बहुत रिव्यू आ रहा है या सिर्फ बुकिंग आ रहा है लेकिन हम उसको नहीं रख रहे क्योंकि अभी कोरोना का चल रहा है, लेकिन हम साथ में रहेंगे। जैसे तेजस्वी ने बताया क्यू कार्ड वाला वो भी हमको बहुत सीखना मिला था, और फर्स्ट टाइम जब हमारी प्रोफाइल रखने थी तो प्रोफाइल में हमको ऐसे बोला कि आपके घर के आसपास क्या देखना है, क्या है आप कैसी तरह कितना रूम है क्या क्या सुविधा है, वो भी हमको बहुत सीखना मिला था। हमको तो गुजरात ही आती है लेकिन उसको अंग्रेजी में करना है तो हम तो हमारी केस स्टडी खुद की हमने गूगल ट्रांसलेट की मदद से इंग्लिश में बनाई थी तो वो भी हमको लर्निंग रही थी सीखना। और ट्रेनिंग के बारे में हम जैसे हॉस्पिटैलिटी की ट्रेनिंग लेते तो इतना नहीं सीखते लेकिन इसमें से बहुत सीखना मिला है। गौरी बहन, मीता बहन, आप बिल्कुल ब्रांड एम्बेसडर हैं महिलाओं के लिए, आपको देख के इतने लोग प्रोत्साहित अभी भी हो रहे हैं और आगे भी हम आपको बुलाएंगे अपने कार्यक्रम में, बिकॉज आपका ये जो एक्सपीरियंस है ना, एक्चुअल काम आपने जो किया और जिस बदलाव की आप बात कर रही हैं कि आपके अपने और आपके परिवार वालों के अंदर जो बदलाव आया, ये बहुत बहुत बड़ी बातें हैं ये जो आप कह रही हैं। और जहां तक कोविड का असर आया है, बहुत जल्द ये चला जाएगा बिकॉज आपको पता है वैक्सीनेशन लगना शुरू हो गया है दुनिया भर में, भारत में भी बहुत तेजी से वैक्सीनेशन की ड्राइव चल रही है और आने वाले समय में बहुत लोग ये कह रहे हैं कि वो घरों में जाके रहना चाहते हैं। और भारत में आने वाले लोग ना सिर्फ भारतीय पर जो बाहर से भी आते हैं, आपने ओहायो से अपने एक गेस्ट की बात की, तो वो सब ये कहते हैं कि हम आपके जीवन में आके देखना चाहते हैं कि आपके घर का थेपला, आपके घर का पराठा, आपके घर का डोसा, आपका घर में कैसे खाते हो, ये बहुत ज्यादा डिमांड इन्हीं चीजों की है कि हम कपड़ा कैसे पहनते हैं, कैसे अपना जीवन जीते हैं। तो इसलिए आप जो काम कर रही हैं इससे तो हमारे पूरे देश में इतना बदलाव लाया जा सकता है
आपने धन्यवाद किया सेवा का, बिल्कुल हम भी सेवा को धन्यवाद करेंगे, पर सबसे ज्यादा आप लोगों की इस जज्बे को धन्यवाद करेंगे, क्योंकि सेवा आपके बिना है ही नहीं, आप हैं तो सेवा है। तो इसलिए आपकी जैसी महिलाएं अगर और जुड़ेंगी, और हम आज के कार्यक्रम को और आगे जरूर बढ़ाएंगे, मतलब इतना प्रोत्साहन हमें ही मिल रहा है ये कार्यक्रम देख के, तो आगे चल के और काम इस विषय पे जरूर होने वाला है, करेंगे। आपके चेहरे पर जो कॉन्फिडेंस है उसको देखकर मुझे मालूम है कि बहुत लोग इस वक्त सोचेंगे इस बात के बारे में कि हम क्यों नहीं कर सकते हैं ये चीजें। तो खैर, बहुत अच्छे आपके इनपुट्स, एंड विनीता आगे कार्यक्रम को बढ़ाते हुए व्हाट वुड बी लाइक, मैं साफ कहना चाह रहे हैं। हाँ हाँ, मैं एक चीज मीता बेन के बारे में बताना चाहता हूँ कि एमपी टूरिज्म के जो डायरेक्टर है 2019 में, वो ऑनलाइन एयरबीएनबी पे बुकिंग किया था उन्होंने, और उनकी 5 लोगों की टीम थी, मतलब दे ऑल वर डायरेक्टर, मुझे नाम भी पता है उनका, पंकज भाई जो है, तो वो उनकी 5 लोगों की टीम के साथ ऐसे ही बुकिंग करके आ गए थे। सो दैट टाइम हमें ये नहीं पता था कि ये एमपी टूरिज्म के डायरेक्टर हैं, तो और वो आके फिर मीता बेन के घर पे रुके थे, और उन्होंने पूरी हॉस्पिटैलिटी देखी, और बेसिकली वो एमपी टूरिज्म का 5 लोगों का स्टाफ था, और वो देखना चाहते थे कि सेवा किस तरह से होम स्टे चला रहा है। तो उन्होंने सडन बुकिंग की थी, फिर उन्होंने गौरीबेन के यहाँ पे भी वो जाके रुके 3 दिन, और बाद में उन्होंने बताया कि हमें अभी सेवा से मीटिंग करनी है, हम लोग तो टूरिज्म से हैं, और हम ये चाहते हैं कि आप जो कर रहे हैं वो अभी हमारे यहाँ पे आइए और बहनों को सिखाइए। तो मीता बेन को तो उन्होंने काफी, मतलब काफी बार ऑफर भी दिया है कि आप मध्य प्रदेश में आइए और हमारी जो बहनें हैं उनको भी सिखाइए कि किस तरह से वो ये शुरुआत कर सकती हैं। तेजस भाई, आपने बिल्कुल सही बात की। इनफैक्ट हमारी एमपी टूरिज्म से बात चल रही है, एयरबीएनबी, रुपिंदर मैम मैं बताना चाहूंगी, बहुत सारी स्टेट गवर्नमेंट्स के साथ में मिलके ये काम कर रहा है। हमारा एमओयू जैसे महाराष्ट्र के साथ में भी है, गुजरात के साथ में भी है, हमने हॉर्नबिल फेस्टिवल प्रमोट करने के लिए नागालैंड गवर्नमेंट के साथ में भी एमओयू किया था, और कोशिश हमारी ये है कि जो हमारा एक्सपीरियंस है सेवा का उसको हम रेप्लिकेट करें दूसरे स्टेट्स में, ताकि वहाँ के लोग जो हैं, वहाँ की कम्युनिटीज जो हैं, वो भी इसका लाभ उठा सकें। जस्ट वेरी ब्रीफली ऑन सेवा बिफोर तेजस भाई प्लेस द वीडियो जो एक गेस्ट का टेस्टिमोनियल है, जस्ट टू गिव यू एन आइडिया, 500 से ज्यादा गेस्ट को सेवा की जो बहनें हैं वो होस्ट कर चुकी हैं। 15 कंट्रीज से, अलग अलग देशों से इन्होंने गेस्ट को होस्ट किया है। इनकी इनकम 10 लाख से ऊपर है जो सेवा की बहनें हैं टोटल इन्होंने जब से होस्टिंग चालू की है। सो बिफोर वी मूव फर्दर, तेजस भाई क्या आप वो ऑथेंटिका का वीडियो प्ले करेंगे, और फिर हम आप उनका जो एक्सपीरियंस रहा है गौरी बहन के घर या कविता बहन के घर, उसके बारे में जरूर बताइए फॉर इंजीनियर्स विदाउट बॉर्डर। थैंक यू। नमस्कार, मेरा नाम साइली जोशी है और मैं ऑथेंटिका नामक कंपनी की को-फाउंडर हूँ। फॉरेन यूनिवर्सिटीज के जो भारत और अन्य एशियाई प्रदेशों में स्टूडेंट्स होते हैं उनको हम डिजाइन और डिलीवर करते हैं। इसी संदर्भ में हमने गुजरात के कुछ गांव में ऑस्ट्रेलिया के स्टूडेंट ग्रुप्स को सेवा संस्था द्वारा आयोजित होम स्टेज का अनुभव दिया था। मैं खुद भी उन ग्रुप्स के साथ रही हूँ और खुद भी गांव के आतिथ्य का अनुभव लिया है। हम बकुत्रा नामक गांव में गौरीबेन जी के घर में रहे थे। वहां पे हमको ग्रामीण जीवन के विभिन्न अंगों का पूरा अनुभव हुआ। प्रकृति के साथ गहरा संबंध, ताजा और स्वादिष्ट भोजन, गाय का दूध, ताजी हवा, और उससे भी अतिरिक्त सुंदर कढ़ाई काम का मास्टर क्राफ्ट्समैन से खुद प्रत्यक्ष, वो अनुभव हमारे लिए सच में अद्वितीय रहेगा। हमने होमस्टेज के सभी मेंबर्स के साथ जैसे जीवन भर का नाता जोड़ लिया है और तत्पर है कि हमको फिर से ऐसे अनुभव प्राप्त हो। हमें आशा है कि और भी बड़ी तादाद में भारतीय और विदेशी प्रवासी ऐसे अनुभव ले सके। धन्यवाद। धन्यवाद। ये एक बहुत इंटरेस्टिंग अनुभव था रुपिंदर जी, और इसमें खास बात मैं बताना चाहूंगी। यूजुअली तो हम ये सोचते हैं कि जब गेस्ट हाउस के घर आके रहते हैं तो वो बहुत कुछ होस्ट से सीख के जाते हैं,
पर ये एक स्पेसिफिक इनिशिएटिव ऐसा था जिसमें हमारे होस्ट ने बहुत बेनिफिट किया था। और ये मैं इसलिए जानती हूँ क्योंकि जब मैं गौरी बहन से मिलने गई थी तो मैंने उनसे पूछा था आपने अपने गेस्ट से क्या सीखा, तो उन्होंने स्पेसिफिकली इस ग्रुप की बात की थी। ये इंजीनियर्स विदाउट बॉर्डर हैं, तो ये 16 लोगों का ग्रुप जब इनके आके रुका तो जैसा कि आपने देखा गौरी बहन भरत का काम करते हैं, ये एम्ब्रॉयडरी का काम है जिसमें कांच का इस्तेमाल होता है। तो नॉर्मली उनको जो कांच के टुकड़े मिलते हैं वो अलग अलग शेप में टूटे हुए मिलते हैं, पर एम्ब्रॉयडरी में आप देखेंगे बिल्कुल गोल कांच लगता है। तो उसके लिए जब वो उस कांच को घिसते थे गोल बनाने के लिए तो उसकी जो फ्लिंट्स थी वो सब जगह फैल जाती थी, बच्चों को भी नुकसान हो सकता था, साफ सफाई का ध्यान रखना पड़ता था। सो जब ये इंजीनियर्स विदाउट बॉर्डर के बच्चे आए और इन्होंने देखा ये इतना अच्छा काम होता है लेकिन इसके साथ में ये रिस्क एसोसिएटेड है, तो इसका क्या एक कॉस्ट इफेक्टिव सोल्यूशन ऐसा निकाला जाए जो बहनों को भी आसानी हो जाए और ये अपने काम के साथ ट्रेवल कर सके। आजकल आपको पता है सिक्योरिटी के चक्कर में अगर आप छोटी छोटी पाइप्स लेके जाते हैं स्टील की अपने बैग में तो द सिक्योरिटी इज लाइकली टू होल्ड यू एंड नॉट मूव फॉरवर्ड बट दे हैव टू कैरी देम। तो उन्होंने सैंड पेपर और एक छोटा प्लास्टिक का डब्बा और एक छोटी वायर मेश बना के एक इतना आसान सोल्यूशन बना के दिया गौरी बहन और उनकी साथियों को। नाउ दे कैन ट्रैवल विद इट एनीवेयर इन द वर्ल्ड। सिमिलरली उनके जो अपने चूल्हे थे ट्रेडिशनल चूल्हे थे उसमें से धुआं बहुत निकलता था, तो उन्होंने अगेन एक बहुत ही कॉस्ट इफेक्टिव सोल्यूशन बनाया गांव की ही मिली हुई चीजों से। और आज गौरी बहन के बेटे और उनके परिवार वाले सेम सोल्यूशन जो है गांव के अन्य लोगों को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं ताकि उनकी जिंदगी आसान हो सके। तो हमने ये देखा है कि जब ऐसे गेस्ट आते हैं और हमारे होस्ट के साथ में रहते हैं तो होस्ट और गेस्ट दोनों को बहुत लाभ होता है, दोनों को बहुत सीखने को मिलता है, दोनों के जीवन में वैल्यू एडिशन होती है। Fantastic, absolutely. I think there is so much learning coming from today's session, and so much hope. I think, and that's where the need to work together for various elements of society becomes so important. And in fact, I must share with all of you my own experience. I had gone to Kevadia about 3 weeks back in the middle of February. एंड केवड़िया में भी जितनी कैफेटेरियाज हैं, गोल्फ कार्ट्स हैं, गाइड्स का जो रोल प्ले कर रहे हैं वहाँ मेरे ख्याल में 90% महिलाएं हैं। कैफेटेरियाज तो 100% ही महिलाएं रन करती हैं और वो सब आसपास के जो गांव हैं वहीं की रहने वाली महिलाएं थी। उन्होंने एक छोटा सा अपना उनका एक ये कहेंगे कि नॉट फॉर प्रॉफिट एनजीओ टाइप बना और उसमें सेल्फ हेल्प ग्रुप्स की मदद से माइक्रो फाइनेंसिंग भी हुई, उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग हुई और इतना बदलाव उन्होंने सबने बताया अपने जीवन में। इनफैक्ट बड़ा इंटरेस्टिंग आई मस्ट से हम्बलिंग होते हैं बड़े सारे एक्सपीरियंसेस। सो वी हैड गॉन देयर एज अ डेलीगेशन, एक डोमेस्टिक टूर ऑपरेटर्स की कन्वेंशन थी तो हमने सोचा कि हम जाके ब्रेकफास्ट भी करेंगे कैफेटेरिया में और इन महिलाओं से बात करेंगे। तो खैर मैं किचन में चली गई और हमने वीडियो भी रिकॉर्ड किया उनका और उनके मैंने नाम पूछे और उनका पूछा कि आपको कैसा लग रहा है ये पूरा बदलाव आपके जीवन में जो आया। खैर वो सारी बातें खत्म हो गई तो मैं जैसे ही मुड़ी किचन से बाहर निकलने को तो उनमें से जो एक महिला मुझे उन्होंने कहा एक्सक्यूज मी मैडम आपने अपना नाम तो बताया ही नहीं। तो मुझे इतना अच्छा लगा कि एक कॉन्फिडेंस और मेरे बिहाफ पे जो एक प्रिजम्पशन थी कि मैं एक एडीजी टूरिज्म के रूप में वहां हूँ तो इनको शायद पता ही है या पता नहीं क्या थी मेरी सोच, कोई सोच ही नहीं थी शायद, लेकिन उनके सवाल ने मुझे रोका और मैंने रियलाइज किया कि एक बेसिक कर्टसी थी ये मेरे बिहाफ पे जो मैंने मिस की कि मैंने उनका नाम उन्हें पूछा और मैंने अपना नाम तो उन्हें कहा ही नहीं। तो बहुत अच्छा लगा कि इतना कॉन्फिडेंस उनके अंदर था कि उन्होंने मुझे रोका और मुझे पूछा। सो इस तरह का जो ये एक सटल बदलाव है इसको तेजस मैं आपसे सवाल पूछना चाहूंगी इसमें क्योंकि आप 20 साल से जुड़े हुए हैं, किस तरह से आप इस जर्नी को देख रहे हैं, पर्टिकुलरली अगर हम बात करें पिछले 5 साल से जो एयरबीएनबी आपके साथ जुड़ा इस पूरी जर्नी में, टूरिज्म की जर्नी में किस तरह से इस बदलाव को अब आप देख रहे हैं और आगे इसका क्या देखते हैं। तो अगर हम बात करते हैं सेवा के साथ, मैंने पहले भी बताया आपको कि जैसे बहनें जुड़ती हैं तो
तो उनकी काफी सारी मतलब तालीम की जाती है उनकी, और उनको कंटिन्यूसली सिखाया जाता है कुछ ना कुछ नया नया नया। और अगर हम एयरबीएनबी के साथ जुड़ने के बाद जो पार्टनरशिप हुई है, अगर इससे हम देखते हैं पिछले 5 साल की जर्नी में, तो काफी बदलाव आया है। और जो बहने गांव में होस्ट बनी है, तो उनसे गांव में और काफी जो औरत और मतलब बहने हैं वो काफी प्रेरित हुई है। और मतलब गांव को भी ये लग रहा है कि अभी तक हमारे गांव में कोई आता नहीं था, तो किस तरह से हमने मतलब पूरे जो गांव है उसमें अलग अलग प्रकार की रोजगारी की जो बोलते हैं ना कि ऑप्शंस हम नए नए शुरू कर सकते हैं। जैसे मीता बहन ने बताया कि उनके गांव में अभी 2-3 लड़के जो है वो स्पेशली गाइड की तालीम ले रहे हैं, तो हाउ दे कैन बिकम अ गाइड एंड वो गाइड से किस तरह से इनकम अपनी जनरेट कर सकते हैं। फिर काफी सारे 2-4 जो भाई है उन्होंने खुद की गाड़ियां भी रखी है, तो वो लाइक बीइंग अ ड्राइवर, तो वो अभी ऐसा भी कर रहे हैं कि आपके यहाँ पे अगर गेस्ट आएंगे तो ये हमने पैकेज बनाए हुए हैं कि हम आपके गेस्ट को इधर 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 ले जा सकते हैं। तो एक नए प्रकार की हम अपॉर्चुनिटी भी देख रहे हैं जो गांव की लोगों में मतलब एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी जो एक नए प्रकार की ही है और वो टूरिज्म से जनरेट हो रही है, तो ये एक बहुत बड़ा बदलाव है। एक्चुअली तेजस आपने बहुत इम्पोर्टेंट बात पे हमारा ध्यान दर्शाया है। टूरिज्म से मैं बताना चाहूंगी कि भारत में इस वक्त डायरेक्ट और इनडायरेक्ट के माध्यम से अगर हम एम्प्लॉयमेंट देखें तो तकरीबन 13% पे पहुंच गई है, 12.95% पे पहुंची हुई है ये एम्प्लॉयमेंट, और इसमें अभी बहुत पोटेंशियल है क्योंकि भारत में दिखाने दर्शाने को इतना जिसको हम कहते ही हैं अतुल्य भारत, इनक्रेडिबल इंडिया, इतना एक तरह से विशाल भी है और इतना पुरानी सभ्यता को आगे लाते हुए और अब टेक्नोलॉजी से जुड़ता हुआ देश, जिसमें कि हैंडलूम टेक्सटाइल की बात करें, एम्ब्रॉयडरी के लिए तो गुजरात फेमस है ही, खान पान के लिए सारे देश में जहां पे भी हम चले जाएं अलग अलग रहन सहन की जो शैली और उसके अंदर अपना ही एक अलग विजडम जो बसा है हमारे देश में, उसको दिखाना दर्शाना कितना बेअंत है। मैं कहूंगी कि काम हमारे लिए बेअंत है और जितना करेंगे उतना ही कम है। इसीलिए शायद माननीय प्रधानमंत्री जो पीछे काफी ज्यादा जो जोर दे रहे हैं इस बात पे, वोकल फॉर लोकल और आत्मनिर्भर, वो सिर्फ बातें नहीं है, यही है वो सारी अपॉर्चुनिटीज, यही है वो सारी हमारे सभी के लिए चैलेंजेस एंड अपॉर्चुनिटीज। इनफैक्ट माननीय प्रधानमंत्री जी की अगर हम बात करें तो मेरे ख्याल में गुजरात में जो एक उन्होंने भुज के अर्थक्वेक के बाद ढोडो में बदलाव इतना जबरदस्त आया, जब रन ऑफ कच्छ में जितने घर थे आसपास के आज भी उनको कितनी एम्प्लॉयमेंट मिलती है रन ऑफ कच्छ के पूरे उस फेस्टिवल से, हर परिवार जुड़ गया और हर परिवार के घरों की और उस घरों में रहने वालों का जीवन कैसे बदला पर्यटन से, ये हम सबके सामने है, एक सक्सेसफुल एक्सपेरिमेंट्स है और इनको आगे जरूर बढ़ाने की हमें आवश्यकता है। और इसमें मैं विनीता जी आपसे पूछना चाहूंगी, आपने काफी सवाल में देख रही हूँ आपने, यू हैव आंसर्ड देम ऑन द साइड, थैंक्स फॉर दैट, बट आप हाउ डू यू सी पार्टनरिंग विद सिविल सोसाइटी and how do you see upscaling and how do you see coming together of stakeholders, you and we as a government, how can we change lives of people, so to say? No, that's a very important question, Rupinder ji, and I don't know if you've seen the latest World Travel and Tourism Council research. They say globally that for every 34 international visitors to a destination, a new job is created, right? And in actually Asia-Pacific region, the ratio is 13:1. So that only 13 people, if they visit, one new jobs get created. And most importantly, for every dollar generated directly in the travel and tourism GDP, 2 more dollars are generated indirectly. और इसमें IMEI की भी एक रीसेंट रिपोर्ट है होमस्टे की, जिसमें वो बताते हैं कि जो मल्टीप्लायर इफेक्ट है इकोनॉमी पे
फॉर होम स्टे इज फार मोर देन ट्रेडिशनल टूरिज्म सेक्टर. तो जो भी आप अगर होम स्टे में इन्वेस्ट करेंगे तो उसका मल्टीप्लायर इफेक्ट इज अबाउट 4. In India also about 18% of homestays are owned by women. Irrespective of ownership, we find, jaisa ki aapne dekha, Gauri Ben aur Meeta Ben ko sunke mujhe kehne ki aavashyakta nahi, unka confidence, unka kaam karne ka tarika, jo apne samaj mein wo badlav laayi hai, it's quite visible. For us, I think it's really important ki agar hume tourism grow karna hai, aur kyunki wo ek state subject hai, हम लोकल गवर्नमेंट्स के साथ में, स्टेट गवर्नमेंट के साथ में मिलके काम करते हैं टू ग्रो हाई क्वालिटी सस्टेनेबल टूरिज्म, आल्सो टू सपोर्ट माइक्रो एंटरप्रेन्योरशिप. और जो कम्युनिटीज टूरिस्ट रिलेटेड डेस्टिनेशंस के आसपास रहती हैं, उनको कैसे ग्रो करें, उस पर हम बहुत बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं. सेवा के साथ तो हम काम कर ही रहे हैं, जैसा कि मैंने बताया, हम डिजिटल एम्पावरमेंट फाउंडेशन के साथ भी हमने काम किया है. लगभग 15,000 विमेन को अक्रॉस 8 स्टेट्स हमने ट्रेन किया है ताकि वो हॉस्पिटैलिटी एंटरप्रेन्योर बन सकें. हम दूसरी और संस्थाएं जैसे रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म सोसाइटी ऑफ इंडिया है, उनके साथ भी काम कर रहे हैं, और स्टेट गवर्नमेंट्स के साथ हम बहुत बहुत मिलजुल के काम करते हैं ताकि इसको आगे बढ़ाया जा सके. हमारी पार्टनरशिप साहापीडिया के साथ में भी है. लास्ट ईयर हमने उनका जो इंडिया हेरिटेज वॉक फेस्टिवल है उसको स्पॉन्सर किया था. नाउ वी आर लुकिंग एट डीपनिंग द पार्टनरशिप सो दैट वी कैन वर्क इन स्पेसिफिक स्टेट्स, और वहां पे हम न सिर्फ होम होस्ट बल्कि जो हमारा एक्सपीरियंस प्रोडक्ट है जिसमें गाइडिंग आता है, होम शेफ्स आते हैं, आर्ट एंड कल्चर आता है, उस सब को भी बढ़ावा दे सके, हम उस दिशा में काम कर रहे हैं. और मेरा तो ये मानना है कि जो आपके मंत्रालय का कार्यक्रम है, स्पेसिफिकली जो आपने सर्टिफिकेशन कोर्स निकाला है टूर गाइड्स के लिए, उसमें हम और आप मिलके बहुत क्लोजली काम कर सकते हैं. आपने जो क्वालिटी सर्टिफिकेशन निकाली है होस्टिंग के लिए, हॉस्पिटैलिटी के लिए, उसमें हम आपके साथ में मिलके काम कर सकते हैं. हमने एक बहुत अच्छी होस्ट ट्रेनिंग टूल किट भी बनाया है जो हम स्टेट गवर्नमेंट्स के साथ साझा करते हैं. विल बी वेरी हैप्पी टू वर्क विद यू ऑन दीज एंड मेनी अदर इनिशिएटिव्स, क्योंकि मुझे यह लगता है कि टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए जितना पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप साथ में आगे बढ़ेगा, उतना ही हम इस देश की जितनी यूनिक जगह हैं, ऑथेंटिक प्लेसेस हैं, उनको हम दुनिया के सामने सफलतापूर्वक रख सकेंगे. बिल्कुल, थैंक यू विनीता. मैं बल्कि जिक्र करने ही वाली थी IITFC के कार्यक्रम का, जिसमें कि गाइडिंग को ऑनलाइन, और इसके पीछे भी इनफैक्ट माननीय प्रधानमंत्री जी की ये विजन थी 2017 में, बिकॉज पहले जो गाइडिंग का सिस्टम था वो बड़ा अलग था. आपको फिजिकल क्लासेस और सिर्फ आप एक प्रदेश के गाइड बन सकते थे. तो उनका ये था कि इस तरह से हम जो हमारे अंदरूनी इलाके हैं और जो हर रोज का एक एक्सपीरियंस है वो हम कैसे दिखाएंगे, और बहुत ज्यादा जो जोड़ने की जरूरत है लोगों को इस पूरे कार्यक्रम से, वो कैसे करेंगे. तो IITFC इसलिए रोल आउट हुआ 2020 पहली जनवरी से, एक्चुअली जो रोल आउट उसका कार्यक्रम हुआ, और अब 3 महीने में आप ऑनलाइन सीख सकते हैं गाइडिंग. पहला इम्तहान अभी हाल ही में 26 फरवरी को हुआ है, उसके लिए 2600 लोगों ने इम्तहान लिया है. और अब जब कोविड के बाद खुल रहा है दोबारा से घरेलू पर्यटन, तो हम कहेंगे कि काफी हद तक ऑलरेडी चालू है, और अंतर्राष्ट्रीय पर्यटक भी जल्द ही, जैसे और सेफ हो जाएगा ट्रैवल, जरूर आएगा. इसी में आप सबसे एक और शेयर करना चाहूंगी कि होम स्टेज में, इनफैक्ट हमने अभी पीछे एक मंत्रालय की तरफ से वर्कशॉप रखी थी दार्जिलिंग में, 3 दिन के इस पूरे कार्यक्रम में 450 होम स्टेज ने रजिस्टर एक्चुअली किया, लेकिन जब हमने खत्म की वर्कशॉप तीसरे दिन पे, तो 725 होम स्टे ओनर्स ने एक्चुअली कैपेसिटी बिल्डिंग की वर्कशॉप का बेनिफिट उठाया. तो काम एज आई सेड इतना है इस पूरे सेक्टर में, और होम स्टेज का इतना पोटेंशियल है इंडिया में कि आई एम श्योर आज के इस सेशन के बाद हम सभी के लिए बहुत सारे आइडियाज भी मिले हैं, बहुत सारी जो अपॉर्चुनिटीज हैं हम सभी के सामने, उनको किस तरह से एक सम्मिलित किया जाए राज्य सरकारों के साथ मिलकर, प्राइवेट सेक्टर, सेंट्रल हो सकता है कि CSR फंडिंग के माध्यम से, और तरह तरह की जो एसोसिएशन जुड़ी हुई हैं इस कार्य में,
उनके साथ हमें काम करना चाहिए। तेजस, आपसे हम ये कहेंगे कि 16 राज्य में क्योंकि ऑलरेडी सेवा है तो आपके साथ तो हम जरूर तुरंत ही काम करना शुरू करना चाहेंगे, तो इस कार्यक्रम के बाद आपसे जुड़ेंगे जरूर, ताकि इस पूरी जो महिलाओं को एम्पावर करने की, एम्पावर अब कहा जाता है कि एम्पावर ना कहिए, महिलाएं तो बहुत पावरफुल है, उनको केवल आगे लाने की बात है, उन्हें एक अपनी क्षमता के लिए क्या क्या वो कर सकती हैं वो सिर्फ बढ़ावा जरा सा देने की जरूरत होती है, थोड़ा सा ऑर्गेनाइज होने की जरूरत है। तो जिसमें आप बहुत ही अच्छा काम ऑलरेडी सेवा कर रही है। अब समय आ गया है, क्योंकि हमेशा ही हर कार्यक्रम में समय जल्दी खत्म हो जाता है। ये घंटा मुझे हमेशा ऐसे लगता है कि ये घंटा समहत 10 मिनट में खत्म हो जाता है। बट जी तेजस, आप कुछ कहना चाहेंगे इससे पहले कि हम कार्यक्रम को समाप्त करें? जी जी, मुझे एक चीज बतानी है। जो जब हमने ये कार्यक्रम शुरू किया तो हमारे जो फाउंडर है इलाबेन भट्ट, तो अभी मतलब उनको 87 इयर्स है, पर जब भी हमारा कोई इनिशिएटिव हम नया शुरू करते हैं हम हमेशा उनके पास जाके राय लेते हैं उनकी और उनके सुझाव लेते हैं। तो ये जो होम स्टे इनिशिएटिव है, सेवा और एयरबीएनबी का पार्टनरशिप है, तो हमारी तो गांव की महिलाएं हैं, गांव की बहनें हैं, उनको एयरबीएनबी बोलना भी मतलब नहीं आता है। तो हमने सेवा में इस कार्यक्रम का जो नाम रखा है हम सब एक रखा है, और जो हमारे फाउंडर है उनकी जो एक सोच है बहुत यूनिक है, और ये हमें मतलब ये समझने जैसा है कि जो भी मतलब हम जिस पृथ्वी पे सारे जो भी मतलब आदमी औरत जो भी है हम एक ही पृथ्वी पे रहते हैं, एक ही आकाश के नीचे रहते हैं, एक ही जमीन पे जो गेहूं या मतलब अनाज उगता है वही खाते हैं, तो हम कहीं ना कहीं एक दूसरे को जानते हैं और एक दूसरे के रिलेटिव्स हैं, तो कहीं ना कहीं दूर दूर तक हम एक दूसरे को जानते हैं। तो इसीलिए हमने इस इनिशिएटिव का नाम जो है वो हम सब एक रखा हुआ है। बहुत अच्छी सोच, बहुत अच्छी सोच। और मीता बहन और गौरी बहन अगर जुड़ी हुई हैं तो आखिर में कुछ एक एक लाइन अपनी सभी बहनों के लिए कुछ कहना चाहेंगी प्रोत्साहन के लिए। એટલે મને કહેવાનું છે કે અમે તો આટલી બેનો બધી હમસબ એકમાં દોડવાણીઓ છે અને આટલા ઘર મૂક્યા છે, ભગવાન કરણ શરૂ થઈ જાય તો હજી તો બહુ એ બેનો બાકી છે દોડાવાનીઓ, અને ઘણા ઘણા મહેમાન આવે અને બધાને રોજગારી મળે એવું ઈચ્છી છી, અમને ઇંગ્લિશ આવડી જાય એવું ઈચ્છી છી કે અમને ઈ આવડી જાય, આવનારા બહુ શીખડાવે છે, એવું નથી કે ઈ શીખી જાય છે, ઈ પણ અમને ઘણું બધું શીખડાવે છે કે કેવી રીતે કામ થાય, અને એને ખબર પડી કે ખેતીનું કામ કેવું અઘરું છે, વ્રત કામ કેવું અઘરું છે, ગામમાં રહેવું કેવું અઘરું છે, ઈ ભલે ગમે એવી ઠંડકમાં રહેતો હોય પણ અમારી ઘરે આવી કોઈ બોલતો નથી, જેવી રીતે અમે નહીં એવી રીતે રહેશે, ઈ વધારે મહત્વપૂર્ણ અમારા માટે છે। જેમ તેજભાઈ કીધું એમ હમ સબ એ એરબીએનબી તો બધી બહેનોને નથી આવડતું મને, એટલે અમે નામ એવું રાખ્યું છે એમાં બધા સામેલ થાય, તમારા જેવા પણ સામેલ થાય, અને અમારી ઘરે ઘણા દીદી તો એક એક રાત અમારે ઘરે તમે રોકાવા આવજો, તમારી ફેમિલી સાથે આવજો, અને જે આવી ગયા છે ઈ અત્યારે યાદ નથી કરતા એવું નહીં, ઈ સહેલી બેન બધા પૂછ્યું છે કે કોઈ કોરોના નથી, કોઈ આપણા ગામમાં કોઈ દિક્કત નથી, તમે આનું કેવું હાલે છે, તો અમે હિંમત ભરે જવાબ દીધો છે કે વરહારો આવ્યા છે, વરહાત નથી આવ્યા, કોણ ન વર્યો તો કોર વરસે, કોણ આવી તકલીફ આવી છે, પણ આ તકલીફ ને સરકાર સેવા સાથે એને એમ કે સમાધાન કરશે અને એનાથી આપણે મુક્ત થશું, અને વધારે ને વધારે તમારા જેવાની મદદ મળે, અને તેજસભાઈ રીમા બેન તમે બધા અમને મદદરૂપ થશો, એટલે આ કામ આગળ જરૂર લઈ જશે। शुक्रिया नीता, आप कुछ कहना चाहेंगी सबके लिए? मैं वही कहना चाहूंगी कि हमारा जो मकसद है कि हमारा जो बहने हैं उसको वो आगे बढ़े और उसके जीवन में काफी बदलाव
जैसे हमारा तो हुआ है, लेकिन हमारा जो मकसद है सेवा का कि असंगठित कामदार बहने हैं वो संगठन के साथ जुड़े और सशक्तिकरण का जो पावर है वो एम्पावरमेंट बने और वो अपने खुद का तो बने लेकिन परिवार है और काफी हमारा जो समाज है उसमें भी वो ज्यादा बदलाव लाए, वही हम और सबके जीवन आगे ही आगे वो बढ़े, जैसे हम तो बड़े हैं लेकिन सबको आगे बढ़ाना है, वही हमारा संदेश है। बहुत अच्छी सोच, बहुत अच्छी सोच। एंड हम समय से अब आगे निकल गए हैं। एक लास्ट सवाल फिर भी जरूर पूछना चाहूंगी तेजस या विनीता, आइदर ऑफ यू कैन आंसर, कि ये जो होम स्टेज हैं 40 गुजरात में, इनके बारे में जानकारी कहाँ से मिल सकती है अगर कोई रहने जाना चाहे तो? श्योर रविंदर मैम, मैंने उनका जो ओमनी पेज है, मतलब जो लैंडिंग पेज है जिसपे ये सारे होम स्टेज लिस्टेड है, वो मैंने यहाँ पैनलिस्ट और अटेंडेंट्स के साथ भी शेयर किया है। जैसे ही आप ये रिकॉर्डिंग पब्लिश करेंगे वेबिनार का, मैं उसी वेबिनार के नीचे फिर से उसको पब्लिश कर दूंगी ताकि जो भी इसे बुक करना चाहे वो वहां जाके चेक करके बुक कर सकते हैं। Fantastic, thank you. So viewers, clearly we are out of time, but I must tell you that this has been one of the most, I should say, interesting, engaging, learning and hope-giving sessions out of all our sessions. So thank you so much, Vinita. Thank you so much, Tejas, Seva. Thank you so much, Meeta Ben, Gauri Ben, for coming together and sharing with us something which is so doable. It is nothing ke hum isko kar nahi sakte. But we are, as I said, out of time. But I must tell you, where are we taking you next week? Now, tomorrow, which is a Sunday, a solo cyclist is going to start a 1,000 kilometers journey in the state of Assam. So he's going to flag off from Guwahati and 10 din mein complete karenge wo is 1,000 kilometer ko. Aur wo ek professional cyclist nahi hai. In fact, he's a civil servant who likes to keep fit and also likes to explore India by going through the interior areas. So ye initiative unka kal subah 8:30 फ्लैग ऑफ होगा। भारत सरकार पर्यटन मंत्रालय इसको सपोर्ट कर रही है और इसलिए क्योंकि हम नॉर्थ ईस्ट के अलग अलग जो 7 सिस्टर्स जिसको क्या कहा जाता है, उन सभी स्टेट्स को रोज कुछ कुछ उनके बारे में अपने सोशल मीडिया हैंडल्स पे आपको दिखाएंगे कि कहाँ कहाँ भारत में क्या क्या है, इतना कुछ है। तो वो सब अगले 10 दिन में कल से शुरुआत होगी और हम नॉर्थ ईस्ट को प्रमोट करेंगे और 17 को खत्म होगा ये कार्यक्रम। तो इसी बीच में क्योंकि आ रहा है हमारा अगला सैटरडे का वेबिनार, तो इट वाज वेरी सूटेबल कि हम आपको अगली बार नॉर्थ ईस्ट लेकर जाएं। और लेकिन आज हमने खाना नहीं खाया तो थोड़ी सी भूख लग रही होगी सबको, तो इस बार अगली बार सैटरडे को हम आपको नॉर्थ ईस्ट का खाना कैसे बनता है, क्या मसाले जाना जाता है नॉर्थ ईस्ट अपनी मिर्ची के लिए, तो वो गुजरात में भी मिर्ची है लेकिन नॉर्थ ईस्ट की मिर्ची एक अलग है, तो अलग अलग मिर्ची का फ्लेवर देखेंगे और नॉर्थ ईस्ट में आपको लेकर जाएंगे अगले सैटरडे 11:00। जुड़े रहिएगा हमारे साथ और मिर्ची चखिए नॉर्थ ईस्ट की। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग एंड धन्यवाद, नमस्कार एंड सी यू ऑल अगेन 11 AM ऑन 13th of March 2021। थैंक यू एवरीवन, नमस्कार। थैंक यू थैंक यू नमस्कार।